नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है रिंकी एजुकेशन में। और अग्निवीर क्लर्क भर्ती 2024 जो आगे आने वाली अग्निवीर क्लर्क भर्ती है उसके लिए सिलेक्शन प्रोसेस में चेंजेस कर दी गई हैं। अब अग्निवीर क्लर्क भर्ती का जो सिलेक्शन क्राइटेरिया है उसमें टाइपिंग टेस्ट को भी शामिल कर लिया गया है। मीन्स कि अगर किसी ने अग्निवीर क्लर्क लगना है तो उसको टाइपिंग टेस्ट से गुजरना होगा। मीन्स कि टाइपिंग टेस्ट क्लियर करना होगा। अगर अच्छी टाइपिंग है तभी आप अग्निवीर क्लर्क बन सकते हैं। मीन्स कि टाइपिंग टेस्ट एटलीस्ट आपको पास करना होगा। इसको लेकर जो एक ये देख सकते हैं ADG-PI इंडियन आर्मी के द्वारा ये ट्वीट किया गया है। इस पे देख सकते हैं सभी अग्निवीर श्रेणियों के लिए ऑनलाइन सामान्य प्रवेश परीक्षा के लिए पंजीकरण जल्द शुरू होने जा रहे हैं। तो इसमें एक निर्देश ये भी दिया गया है इस ट्वीट में कि अग्निवीर के लिए जल्दी ही अग्निवीर भर्ती आने वाली है। और इस बार से आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस बार से अग्निवीर क्लर्क श्रेणी के लिए सामान्य प्रवेश परीक्षा CEE के साथ ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट भी अनिवार्य होगा। तो ये आप ट्वीट देख सकते हैं, ऑफिशियल ट्विटर हैंडल ADG-PI के। तो उन्होंने कहा कि अग्निवीर इस बार से अग्निवीर क्लर्क श्रेणी के लिए सामान्य प्रवेश परीक्षा CEE के साथ ही मीन्स की कंप्यूटर इंट्रेंस एग्ज़ाम के साथ ही ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट भी अनिवार्य होगा। तो बहुत बड़ी न्यूज़ है ये। और इसके लिए अन्य जानकारी के लिए अगर आपको और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद दोस्तों।